बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट पश्चिमा झड़ प्रभाव आसंता 24 घंटे राज्यर केतेक अंचल घड़घड़ी सह प्रबल वर्षार संभावना आसंता 23 तारिख पर्यंत सतर्क सूचना जानिबा संपूर्ण खबर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांगसाथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्व सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे आज राज्य में पश्चिमा झड़र सर्वाधिक प्रभाव देखा मिले बोली आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाइए। तेबे बिजुली घड़घड़ी कुआपथर सह प्रबल वर्षा और घंटाप्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबार संभावना 9 जिला को पाणीपाग केन्द्र पक्षर ऑरेंज वार्निंग जारी कर जाइए। तेबे यह समस्त जिलागुड़िक होउछि केन्दुझर, अनुगुल, ढेंकानाल, जाजपुर, कटक, खोर्धा, पुरी, नयगढ़, जगतसिंहपुर। तेबे 3 जिला कटक, जाजपुर और ढेंकानाल रे गोटे 2टी स्थान में प्रबल वर्षा सहित जहाँकि 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर संभावना रही पाणीपाग विभाग पक्षर ऑरेंज वार्निंग जारी कर जाइए। तेबे आज पूर्वाह्न मयूरभंज जिलार किछि अंचल में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा जारी रही नहीं भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर जारी होइतवा एक ट्वीट रु सूचना मिली। तेबे पश्चिमा झड़ प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में होइतवा वर्षा जोगु विभिन्न जंगल में लागितवा निया अनेकांश प्रशमित होइछे। तेबे गतकाली संध्या सुधा राज्यर कौनसी स्थान में बड़ धरणर जंगल निया लागि नथिबा फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया पक्षर कहुଯାଇଛି। तेबे आसंता 3 दिन पर्यंत पाणीपाग विभाग केन्द्र पक्षर सतर्क सूचना हाई अलर्ट जारी कर जाइछे।